चलिए फॉरवर्ड अगेन, फॉरवर्ड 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 फॉरवर्ड। अरे भैया रैपिड छूट जाएंगे, थोड़ा दम लगाओ, देखो इतना बढ़िया रैपिड हो रहा है। खींचो खींचो बोर्ड को, रैपिड में लेके जाओ, एक साथ बॉडी को मूव करिए। दम लगाओ, दम लगाओ। ये पीछे देखो, पीछे हिप हॉप, पैडल लगा के हिप हॉप, गंगा मैया की। हाँ, तो ये छोटा सा रैपिड है, इसका नाम है कैच फ्लो, कैच फ्लो, ये वाला। चलिए चलाओ फॉरवर्ड ऑल। एक साथ एक साथ एक साथ, दम लगा के, दम लगा के। भाई यही है, थोड़ा आराम करेंगे इसके बाद। और चलाओ, थोड़ा सा पावर पावर जनरेट करो। ओके स्टॉप, थक गए सब, थक गए सब। चलिए थोड़ा सा और फॉरवर्ड ऑल। अरे जो ऑल द जोश, ऑल द जोश, पावर लगाओ। ये एडवेंचर बॉय। ओके स्टॉप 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 स्टॉप। भैया ज्यादा जोश में आगे लग रहा। थोड़ा पैर फ्री कर लीजिए, पैर निकाल लो। नहीं, 3 हुआ था ना, अब वहां से 4 ही निकल गया ना, ये 4 4 3 7, अब यहाँ से 3 बचे। मतलब टाइम तो है अभी, वहाँ से यहाँ तक आने में टाइम नहीं लगता, यहाँ से नीचे जाने में टाइम लगता है, क्योंकि वहाँ से तो फ्लो है और रैपिड है, भाव है, तो यहाँ तक जल्दी आ जाएंगे। यहाँ से ज़्यादा 3 रैपिड है, स्टिल वाटर ज़्यादा पड़ता है, तो यहाँ से वहाँ जाने में थोड़ा टाइम लगता है, अब टाइम लगेगा। ठीक है, तो पैर फ्री कर लीजिए, पैडल को थोड़ा लॉक कर दीजिए, थोड़ा आराम करना, आराम कर लीजिए। पैडल ऐसे लॉक कर, ठीक है।